नहीं बोला नासिक को लेकर नहीं बोला मैं लंदन ही बोला ठीक है जी जी मैडम ने देख ली जी हां कोनी भी कुछ पहले बोल दे मैडम बहुत अच्छा When you can hear me now, hear me and smile. Proper good one. I'm trying to. Keep your eyes open. Eyes open. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Let's one. We'll just take one together. सबको खड़ा कर दो. Thank you. उपेन्द्र सब तेरा वाहेगुरु कहो नानक सब तेरी वडियाई कोई नाम न जाने मेरा वाहेगुरु गुरुना जी सतनाम श्री वाहेगुरु वाहेगुरु अरदास एक ओंकार वाहेगुरु जी की फतेह श्री कृप जी सहाय वाह श्री कौती जी की पातशाही दसवी ओम सुमरा श्री हर गाये श्री हर कृष्ण त्याजय जिसठे सब दुख जाए एक बहादुर सिमरै कर नाम निध्यावे ताए सब थान में सहाय दसवें पातशाह श्री गुरु गोविंद सिंह साहिब जी सब थान में सहाय दसा पातशाहियां दी आत्मिक जोर ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਦਾਰ ਕਰਤੇ ਅੱਜ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਚੌਂ ਸਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਚਾਲੀ ਮੁਕਤਿਆਂ ਹੱਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਛਕਿਆ ਦੇਖ ਤਲਾਈ ਤੇਜ ਵਾਹੀ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਮਨ ਬੰਨ ਕਟਵਾਏ ਕੁੱਪਰੀਆਂ ਨੂੰ ਹੰਝਾਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਤਾਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਚਲਾਏ ਗਏ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਧਰਮ ਨਿਹਾਰਿਆ ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਹੀ ਤਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਥਮ ਹੈ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਸਭ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕਾਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਚੇਤਾਵੇ ਚੇਤਾਵਨ ਕਾ ਸਤਿਕਾਰ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਰਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਦੇਵ ਤੇ ਪਤਾ ਬ੍ਰਿਧ ਕੀ ਪੈਰ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਵਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਕੇਸ ਦਾਨ ਰਹਿ ਦਾਨ ਬਵੇਕ ਦਾਨ ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚਮਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਗੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗਿਆ ਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ all that we would like to do.
Today is the first time we are going to announce something that is very nostalgic, which comes from an event done 100 years ago, which is still relevant in today's times, and which will strike a chord with the heart and soul of every Indian. Our team and the partners and owners of Yellow Turban Films, which is Sarabjit Bonny Dugal and Rinda Menon, have always tried, and today they present something to you which we hope is going to change the landscape of Indian cinema exactly 100 years after it was started. So I would like to invite upon Bonny Dugal to say a few words. Hi, Chair. If I can request everybody to just do a 1 minute morning total silence, because I feel that जो जिन हजारों लोगों ने sacrifice किया था, वो कुछ बोल नहीं सके, क्योंकि जैसे हुआ था उसके 5 मिनट बाद कर्फ्यू लगा दिया गया था 12 दिनों के लिए. So I just want कि उनकी आवाज आप तक पहुंचे. The little silence. Sasrikaal, Namaste, good evening, welcome. Thank you for taking your time. My name is Bonny Dugal, Sarabjit Bonny Dugal. So, Lal Bhumi Jaisa Aapko Lagta Hai. And, मैंने कुछ हिंदी को जिंग्लिश पंजाबी में बोलूँगा. मैंने बहुत साल से सोच रखा था कि हम लोगों ने इस चीज़ के बारे में कुछ नहीं किया, जो 100 साल पहले हजारों लोग मारे गए थे. और आप लोगों को तो बच्चों को स्टडीज़ में पढ़ाई में सबको बताया जाता है, लेकिन उसके बाद क्या हुआ किसी को नहीं मालूम. इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है कि पिक्चरें तो बहुत सारी बनती हैं जो अच्छी भी चलती हैं, सब कुछ होता है, लेकिन आज ये 13 तारीख क्यों? इज बिकॉज 100 ईयर्स ऑफ जलियांवाला बाग का मैसेकर आज हुआ था. एज वी स्पीक अबाउट, आज से 2 घंटे पहले, 100 साल पहला. तो जरूरी ये है कि समझना कि ये मैसेकर तो हो गया, उसके बाद क्या हुआ. ऐसे कोई भाग का आके कोई गोलियां बरसा के चले जाए और हम कुछ ना कहें. सो इम्पॉर्टेंट पार्ट है कुछ नहीं कहा. आज 100 साल हो गए. 100 साल होने के बाद आज मैं, मेरा मन जो है, अपार्ट फ्रॉम बीइंग वेरी सैड, इट ऑल्सो बिलीव्स के अब 100 साल में हिंदुस्तान बहुत आगे जा चुका है. जो 100 साल पहले हिंदुस्तान में जुल्म होता था, जब अंग्रेज बोलते थे सन नेवर सेट्स ऑन द ब्रिटिश एम्पायर, यू आर जस्ट अ कॉलोनी, कि हम पे सूरज कभी ढलता नहीं है. अब सूरज सब ढल गया, सब कुछ पैकअप. अभी क्या है, सबसे जरूरी क्या है कि ये 100 साल बाद की जो पिक्चर जो मैं बनाने जा रहा हूँ, कि आज 100 साल बाद कुछ बनेगा. हिस्ट्री तो हो चुकी, लेकिन उसको दोहराने की कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन उसका रिजल्ट भी चाहिए, उसका फ़ायदा है. तो मैं पिक्चर इस पर बनाने जा रहा हूँ. अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सबसे जरूरी क्या है कि इस रोके कि हम इससे जरूरी क्या है कि हम हिंदुस्तानी हैं और 1.3 बिलियन लोग बोलते हैं हम अपने आप को. तो 1.3 बिलियन लोग जो हैं, उन्होंने सिर्फ देख लिया कि क्या हुआ. उसके बाद आज 60% यूथ आर ऑल 30 इयर्स ऑफ एज, इफ आई एम करेक्ट. 100 साल हिंदुस्तान आगे बढ़ गया, इंडिया फर्स्ट. बट इंडिया फर्स्ट में इसलिए मेरे दिल में बहुत सालों से तमन्ना थी कि इस पर कुछ होना चाहिए. और जब मना मन भरा कि इस पर पिक्चर बनाई जानी चाहिए, लेकिन मॉडर्न पिक्चर के पुराना 100 साल का इतिहास जो हुआ उसको दोहराने से और दुख क्यों बढ़ाना है. आज का दुख
बहुत है, आज 100 साल हो गए आपकी मेरी जिंदगी में, फिर से 100 साल नहीं आने वाले, तो इसलिए आई एम ट्राइंग टू अनाउंस अ फिल्म टाइटल टुडे और बहुत ही जल्द में उसकी कास्ट भी आपके सामने खड़ी कर दूंगा। मेरा बिलीव यह है कि बैठ के तो सब रहते हैं, लेकिन खड़े होकर अगर आगे तमाना बनाने से उसको बोलते आगे बढ़ते जाने का ख्वाब है हमारा, दौड़ने या दिखलाने का इरादा है हमारा। सो टुडे जनरेशन वुड लाइक टू नो वर्ल्ड वाइड, पंजाबी दुनिया में हर बार है, हिंदू हैं, सब हैं हिंदुस्तानी, पूरे मुल्क में 200 कितने मुल्क में हिंदुस्तानी बोलते हैं, बट किसी ने आज तक इस पर सवाल नहीं पूछा, ये पिक्चर वो सवाल पूछेगी। इसलिए मेरे लिए ज़रूरी है कि मैं आपको इसका पहले टाइटल बताता हूँ, फिर उसके मुद्दे बताऊँगी। और सबसे पहले कुछ चंद लोगों ने इस पिक्चर के बारे में कुछ बोला है, अच्छे शब्द हैं, थोड़े से वक्त में जो इकट्ठा हुआ वो मैं आपके सामने दिखाना चाहता हूँ। तो 1919, 100 years later, मॉडर्न पिक्चर है, मॉडर्न स्टोरी है, जलियांवाला। And she can never forget him, Maharshi. Can you see the poster, please? I have a small look when I'm trying to say something on the film. As you are aware that today is a solemn day, so I wanted just the title of the film to be announced, and my feelings and feelings of every Indian to be expressed today. In a few days, shortly, I'll be in front of you with my cast, crew, complete team, and there are some international actors which will also be in the film, British. And like I'll repeat, the title is Jallianwala Bagh, 1919, 100 years later. What is important is कि 100 साल बाद मैं कहानी बोलने जा रहा हूँ जो आज की कहानी। आज हिंदुस्तान में करीब 60% लोग 30 साल की उम्र में हैं, और हिंदुस्तान कितना आगे बढ़ गया, इंडिया फर्स्ट, उसके बारे में, लेकिन कहानी जलियांवाला बाग से जुड़ी हुई है। हाँ जी, आई हैव माय डॉटर हियर, शी वांट्स टू से समथिंग। हेलो एवरीबॉडी, एंड रियली थैंक यू फॉर कमिंग हियर। I want to first of all say that so far my journey as an actor has been wonderful, and this is my first venture into producing a film. And सबसे अच्छा proud feel होता है कि मेरा पहला initiative भी एक ऐसे subject से related है which will never be forgotten and definitely is not forgiven yet. But I want to also tell you all that ये जो movie है ये definitely इस जलियांवाला बाग के historic backdrop पे बेस्ड है, बट जो कहानी है वो 100 साल बाद एक नए जनरेशन को हमारे आज की जनरेशन से रिलेट करती हुई कहानी है। सो इट इज़ नॉट कम्प्लीटली अ हिस्टोरिकल फिल्म, इट इज़ डेफिनेटली समथिंग जिसपे बैकड्रॉप पे जलियांवाला बाग का है, बट इट इज़ कम्प्लीटली अ स्टोरी जो आज की जनरेशन से रेलिवेंट रहेगी और 100 साल बाद क्या हो। खैर, ये हम सब जानते हैं कि बहुत बार ब्रिटिश के presidents, different people have come down to India. Everybody has said that they regret that this happened. But honestly speaking, nobody has really been apologetic or sorry about the fact. And I'm sure ये एक ऐसा subject है क्योंकि एक दिन में हजारों लोगों पे इतना मारा गया कि सबका खून खौलता है। वो अलग बात है कि कुछ हुआ नहीं, और पता नहीं क्या हम इस movie से क्या कर पाए। इतना जरूर चाहते हैं कि हर generation आने वाली इस चीज को याद रखेगी, इसको भूलेगी नहीं और इसको माफ नहीं करेगी। तो मुद्दा यही है, बट ये बैकड्रॉप पे रहेगा, बट ये हिस्टोरिकल मूवी नहीं है। मैं सबको बताना चाहती हूँ ये एक आज की जनरेशन की कहानी है, एंड आई एम वेरी वेरी प्राउड टू बी एसोसिएटेड विद दिस फिल्म। थैंक यू, थैंक यू। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस फिल्म की जो कास्ट है वो है A+ ग्रेट कास्ट, इंटरनेशनल स्टार्स, इंडियन स्टार्स, टॉप टेक्नीशियंस। अब इसकी शूटिंग लोकेशंस हैं लंदन, पंजाब, चंडीगढ़ एंड दिल्ली, मोर और लेस।
और कहानी जो है मॉडर्न है और एक बड़े टॉप टीम ऑफ राइटर्स ने लिखी है और मैं आज कुछ बोल नहीं रहा हूँ इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगली बार आऊँ तो आप लोगों को कुछ खुश करूँ। अच्छा और दूसरी बात मुझे बता रही है कि जो मैं भूल गया आपको बताना कि अगले साल सेम डेट ये पिक्चर रिलीज होगी। अब डेट वो फ्राइडे 13 हो या 12 हो वो दूसरी बात है और एक साल से ज़्यादा नहीं लूँगा आपको पर्दे तक लाने दिखाने के, लेकिन मुलाकातें मेरी आपसे हर महीने दो महीने में होंगी, वो इसलिए क्योंकि मैं प्रोग्रेस बताना चाहता हूँ, ये दिल के करीब है और एक बहुत बड़ा मुद्दा है हिंदुस्तान के लिए। हिंदुस्तान का जो यूथ है वो एक बहुत प्यारा यूथ है क्योंकि पूरे लोग मिलजुल के रहते हैं, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि दुनिया को बता दे हिंदुस्तान अब बहुत आगे चला गया है जो आप सबको पता है। इसलिए मैं मीडिया आप लोगों से दरखास्त कर अकेला इसलिए आया हूँ। आज एक और बात बताना चाहता हूँ, आज मैंने यहाँ पे कोई बड़े बड़े सुरमा नहीं बुलाए, उसका रीज़न ये है कि मैं अकेले आपसे मुलाकात करना चाहता था और इसलिए मुलाकात करना चाहता था कि आपको बताऊं कि मेरे दिल में क्या है। और 100 साल कभी पूरे नहीं होते, दिन हर आपकी ज़िंदगी में कभी आते कभी नहीं आते, हम लोग लकी हैं कि हम लोग की ज़िंदगी में ये 100 साल आए, चाहे शोक के लेवल पे आए। इट इज़ द लार्जेस्ट मैसेकर इन इंडियन हिस्ट्री विच एवर हैपेंड। और ये भी नहीं बताया गया कि क्यों हमें मारा गया, बैसाखी के दिन 25 से 30 हज़ार लोग वहाँ बैठे थे और आके बंदूकें जड़ दी गई पीसफुल प्रोटेस्ट के लिए। लेकिन सबसे जरूरी क्या है, हुकूमत कोई भी आए इंसानियत जिंदा रहनी चाहिए। और सबसे दुख की बात है कि इस चीज के लिए जनरल डायर को एक्चुअली प्रमोशन मिली थी कि उन्होंने ये किया, उनको इस चीज के लिए प्रमोशन मिलकर वो आराम से आई थिंक इट्स अ वेरी टची सब्जेक्ट तो हम उस तरफ नहीं जाते हैं। बट मैं आप सबसे बोलना चाहूंगी कि मुझे हम इस प्रोजेक्ट को हम सबको हमारी टीम को आप सबकी बहुत सारी ब्लेसिंग्स की जरूरत है, आपकी साथ की जरूरत है ताकि हम इसको एक एवरग्रीन जो कभी किसी को हम इस सब्जेक्ट को भूले ना, इसके लिए हम मुझे हमारी इस पूरी टीम को येलो टर्बन फिल्म को आप सबके साथ की और ब्लेसिंग्स की बहुत बहुत जरूरत है। और दूसरा एक और बात है, ये पिक्चर मुझे पक्का बताया कि अगले 100 साल तक मैसेज देती रहेगी, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ एंड इट्स कमिंग फ्रॉम माई हार्ट। अब मैं आपको कुछ और सुनाना चाहता हूँ जो मेरे दिल के जज्बात है, जो मैं कुछ कहना चाहता हूँ थोड़े से लफ्ज़ों में है। और हमारे एक दोस्त हैं जो उसको गाएंगे, ओंकार उनका नाम है और बहुत खूबसूरत सिंगर है, म्यूजिक डायरेक्टर भी है। ऋषभ पनेरी जी का, विनीता जी का, जिन्होंने मुझे इतने बड़े प्रोजेक्ट से जोड़ा, तो उसी से रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं, लाइन्स लिखी हैं जो मैं आपके सामने पेश करूँगा। Oh,
आज हम रोश में हैं, आज हम जोश में हैं।